लोग चलते हैं अपने घर पे। तो हम लोग का घर वो रहा। अरे भाई इतने दिनों से बाइक चलाई नहीं है भाई। लंदन में तो भाई कैराबिन चला रहा था मैं मस्त मस्त। तो स्कॉर्पियो बोल के अब कंट्रोल नहीं आ रही। हम लोग पहले यहाँ पार्क कर देते अपनी कार को। स्कॉर्पियो क्लासिक टेढ़ी गई थी। सीधी सीधी सीधी, हाँ सीधी है शायद। अरे सीधी हो शायद टेढ़ी हो। नींद आ रही बहुत तेज। 1 बज गए रात के। जल्दी चलते हम लोग अपने घर पे। जल्दी चल जल्दी जल्दी। अरे जल्दी। तो हम लोग सो चलते हैं सोने। ये ना मेरा बेड। एसी सेट करो। एसी सेटेड है तो गुड नाइट। गुड मॉर्निंग गाइस। तो सुबह हो चुकी है। हम लोग चलते हैं नहा लेते हैं अब। तो स्टार्ट। अरे यार सीधे चल भाई। कल मैं इतनी तेज नींद में था कि भाई मैं बैग पहन के सो गया। चलो मैं बैग पहन के नहा भी लूँ। अरे ऊपर छत पे आ गया मैं। तो नहा तो लिए लेकिन छत पे क्यों आ गया। चलो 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 चलो। ये छोटे भाई पान मसाला यहाँ से निकलता है। यार ये यहाँ से गिरा स्विमिंग पूल में। स्विमिंग पूल में छलांग मार दी है जो कि मेरी हड्डियाँ टूट चुकी हैं। अब भाई मैं अपनी स्कॉर्पियो क्लासिक को देखता हूँ भाई सही सलामत है। चलो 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 चलो। तो हमारी स्कॉर्पियो तो सही सलामत है, खड़ी है। चलो हम लोग अब इसकी राइड लेते हैं अब यहाँ पर। भाई बहुत कुछ डेवलप हो गया। और यहाँ पर पहले ट्रीज छोटे छोटे थे एकदम नन्हे नन्हे। अच्छा लग रहा है। अरे ये क्या है? ओह शिट भाई ये क्या था? ये क्या बन गया भाई? पेट्रोल पंप है क्या भाई? जब मैं पेट्रोल पंप नहीं था। गाड़ी कितनी लग्जरी चलने लगी। अब भाई हम लोग ऐसे चलते हैं। ओ भाई ओ भाई ओ भाई इसकी चक्कर गिन्नी चक्कर गिन्नी चिक्कर गिन्नी चिकन गिन्नी चिकन गिन्नी बना डाली हमने स्कॉर्पियो को। सब कुछ लिखा नहीं था। डस्टबिन नहीं थी, मतलब बैठने की जगह थी। नीचे बैठे थे हम लोग। जब यहाँ पे थे जंगल भी नहीं था। अच्छा जंगल भी है यार। ओ अरे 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 शिट ये क्या हुआ? मेरी स्कॉर्पियो क्लासिक मैं लंदन से लेके आया हूँ इसको भाई। यहाँ आके मिलती है बस। अरे नहीं जाने वाला है। डायनासोर हुआ तो 1 सेकंड। ये क्या नाम है इसका? नाम देखो मेरा नाम। भाई जुरासिक पार्क भाई डायनासोर वाला पार्क है। क्या कर रही हो? मरने का ज्यादा शौक है। बोल दो उड़ा देंगे भी। कॉमन सेंस नहीं है एकदम। और ये क्या भाई क्या गई? ओ भाई क्या भाई इतना बड़ा एक्सीडेंट हुआ है भाई। वहां के खंबे गिराए हैं भाई, देख रहे हो भाई? कहाँ कहाँ किसने खंबे गिराए हैं। बट मेरी स्कॉर्पियो कहाँ गई भाई? स्कॉर्पियो कहाँ है मेरी भाई? इतनी तेज लड़की मेरी स्कॉर्पियो को गई। और कहाँ गई मेरी स्कॉर्पियो यार? मैंने इसको इस तरफ जाते हुए देखा था। ओ भाई
यार हम लोग की जैसे ही लड़े भाई स्कॉर्पियो खो गई। ओहो, अरे भाई स्कॉर्पियो कहाँ गई हम लोग की? भाई लोग हम लोग की स्कॉर्पियो खो गई। ये क्या हुआ भाई? ये हुआ क्या? ये इधर चलता हूँ मैं, पूरा देखूंगा। अरे भैया जरा रोको यार, गाड़ी रोकना। रुक रुक, बाहर निकल। अरे यार भाई मेरी स्कॉर्पियो क्लासिक कहाँ गई? अरे स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियो भाई, स्कॉर्पियो भाई खो गई भाई। इतनी भी तेज टक्कर नहीं थी यार। ये खो गई, खो गई। दंग मचाने की जरूरत नहीं है। ये क्या हुआ भाई? मेरी यहाँ से गई तो समझ लो भाई, यहाँ गई फिर यहाँ गई, यहाँ लड़ी। अरे लड़ी नहीं होगी, सीधे चली गई होगी ऊपर, ऊपर चली गई होगी। बट भाई यहाँ से भी तो यार गई होगी। यहाँ तो मिलते ही है, यहाँ तो मिलते ही है भाई। यार यहाँ बहुत कितनी दूर चली गई यार। ओ भाई साहब कितनी दूर हो। ओ भाई, भाई साहब इतनी दूर। हाँ, ये भी एक्सीडेंट। भाई माँ लग गई। ओ अरे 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 गिरने में तो ज्यादा मजा आती। एक बार गिरा, फिर दूसरा डब्बा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ऐसे गिरते हैं फिर। तो आपकी वीडियो पसंद आई हो, लाइक, सब्सक्राइब एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय।